Hello everyone, welcome back to Word Collection. Let's learn advanced vocabulary. Here it is, early bird. So, an early bird is someone who does something or goes somewhere very early in the morning. So, वैसा इंसान जो सुबह बहुत जल्दी उठकर अपना काम करता हो या कहीं जाता हो उसे अर्ली बर्ड बोलते हैं। इसके सिनोनिम्स हैं अर्ली राइजर एंड मॉर्निंग पर्सन। चलिए एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे अगर किसी को बोलना हो कि आज तुम सुबह जल्दी उठने वाले इंसान बने हो, जल्दी उठकर काम किए हो, तो बोलेंगे यू आर एन अर्ली बर्ड दिस मॉर्निंग। क्या बोलेंगे? यू आर एन अर्ली बर्ड दिस मॉर्निंग। या फिर अगर कोई बोलता हो कि मुझे रात को देर सोना पसंद है, मैं सुबह जल्दी उठकर काम करने वाला इंसान नहीं हूँ, तो हम उसे इंग्लिश में बोलेंगे आई लाइक टू स्लीप लेट, आई एम नॉट एन अर्ली बर्ड, आई एम नॉट एन अर्ली बर्ड। Please like, share and subscribe, and thanks for watching.